तो वेलकम गाइस। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि आज हम लोग एक कीबोर्ड का रिव्यू करने वाले हैं। ये गेमिंग RGB कीबोर्ड है, HP की तरफ से आने वाला K500F। तो चलो फटाफट हम लोग इसका सील खोल लेते हैं। और ये जो कीबोर्ड है ये Amazon पे आपको 1200 के आसपास पड़ेगा। तो ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है एक। हम लोगों का सील खुल चुका है, तो चलो ओपन करके देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या हम लोगों को मिलता है। और ये बॉक्स तो खुलने का नाम नहीं ले रहा है, लेकिन तो ये बॉक्स खुल चुका है। बॉक्स का पैकिंग बहुत बढ़िया है, मतलब एकदम देखो गाइस, एकदम पूरा शानदार, एकदम पूरा HP का लोगो का कवर लगा के दिया है। हम लोग केबल देख सकते हैं, ये केबल ब्रेडेड केबल नहीं है, जस्ट PVC केबल है नॉर्मल। बट वैसे कीबोर्ड का टच एंड फील एकदम बहुत बढ़िया है, देख सकते हो। एकदम पूरा टाइपिंग करने के बाद भी बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब स्टर्डी फील है एकदम। ऊपर वाला प्लेट, और हम लोग देख लेते हैं बॉक्स के साथ ये वारंटी कार्ड और मैनुअल्स आया है। तो ये मैनुअल्स उतना देखे कोई फायदा है नहीं, इसमें बस 3 या 4 ही मोड्स है। जो फंक्शन की पकड़ के फिर पकड़ वन को दबा दबा के ये करना होता है हम लोग का। और लाइट कम ज़्यादा कर सकता है, जो कि फंक्शन की दबा के पेज अप और पेज डाउन यूज करके हम लोग करेंगे। देखो वैसे ये वारंटी कार्ड में कुछ पढ़ के समझ में तो आया नहीं, चाइनीज में लिखा था ज़्यादातर, मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। तो जैसे कि तुम लोग देख सकते हो मेरे सेटअप के साथ ये कीबोर्ड अटैच कर चुका हूँ, और बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में, जो कि कीज बहुत अच्छे से दिख रहे हैं। और देखो लाइट ऑफ करने के बाद भी एकदम पूरा शानदार खतरनाक लग रहा है। एक छोटा सा गाना के साथ ब्रीथिंग मोड देख लेते हैं हम लोग इस कीबोर्ड का, और इसी के साथ हम लोग अंत करेंगे। रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की खाली तिजोरियां, काजल की सियाही से लिखी है तूने जाने कितनों की लव स्टोरियां। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिल बीते सारा तेरी फिक्र में, रहने सारी तेरी खैर मना।